लोग को मजदूरी में काम नहीं मिलता, हम लोग मजदूरी करने वाला आदमी है। भगवान ऊपर वाला देने हैं, आप पूछ रहे हैं, ऊपर दे रहे हैं, खा रहे हैं, आप दे रहे हैं। बस रोजाना लेबर मिस्त्री जाता है, काम करते हैं, कमाते हैं, 5 बजे 9 बजे जाता है, 5 बजे कमाते हैं, बस 500 रुपया मिलता है, बस उतने में मंत्री कितना कमाते हैं आप तो पूछ रहे हैं, हम जब आप पूछ रहे हैं कितना कमाते हैं एक दिन में। कहाँ रोजगार मिल रहा है? हाँ, यहाँ तो बेरोजगार देखे कि 9 बजे आए तो लेबर मिस्त्री ऐसे ही खड़ी रहता है। नमस्कार, मैं हूँ सिद्धेश सिंह और आप देख रहे हैं आगाज एक्सप्रेस। इस वक्त हम मौजूद है दानापुर विधानसभा के कुसरी में और आइए लोगों से बातचीत करेंगे और जानेंगे कि आखिर जीवन जीने में हर रोज की जिंदगी में क्या कुछ दिक्कतें, क्या कुछ कठिनाइयाँ हैं और जानेंगे कि रोजगार की स्थिति यहाँ पर क्या है। क्या सरकार उनकी आवाज़ सुनती भी है? क्या हर एक वर्ग की आवाज़ जो कही जाती है, गरीबों की मसीहा बताते हैं अपने आप को, क्या उनकी आवाज़ इस वर्ग के लोगों की आवाज़ सरकार सुनती है कि नहीं? आइए हम लोगों से बातचीत करेंगे और आपको बताएंगे कि क्या कुछ कठिनाइयाँ उनकी ज़िंदगी में है। बताना चाहेंगे क्या क्या समस्या है आपके क्षेत्र में? हम लोग को मजदूरी में काम नहीं मिलता, हम लोग मजदूरी करने वाला आदमी है। मजदूरी वाले लोग हैं तो मजदूरी तो मेरे ख्याल से सब समय नहीं मिल पाता होगा काम, तो जब काम नहीं मिलता है तब कैसे ज़िंदगी जी रहे हैं? कैसे जिए वैसे जिस तरह जी रहे हैं, कैसे किसी तरह जी रहे हैं। और रोजगार का समस्या बहुत बड़ा है, इसके बारे में कभी आप लोगों ने आवाज़ उठानी चाहिए या कोई आपकी आवाज़ सुनता है? कभी आते हैं विधायक, मंत्री, कोई भी क्षेत्र में मुखिया? हम लोग कोई सुनने वाला नहीं है, गरीब का कोई नहीं सुनता है। सरकार से कुछ बोलना चाहेंगे? हम लोग का कहीं कोई आवाज़ नहीं सुनने वाला है। क्या है इधर आपके क्षेत्र में रोजगार की स्थिति क्या है? ठीक ठाक चल रहा है। मैं मेथी जो घर बन रहा है, सब में अपने काम कर रहा है। मतलब बस लेबर का काम यही तक रह गया है, उससे ज्यादा, उससे लेबर के काम के अलावा कोई दिक्कत कोई और? बस लेबर का काम है। लेबर काम है। तो जब लेबर का काम नहीं रहता है तब कैसे आप लोगों की जीवन कटती है? भगवान ऊपर वाला देने हैं, आप पूछ रहे हैं, ऊपर दे रहे हैं, खा रहे हैं, आप दे रहे हैं। सरकार की तरफ से कुछ मदद मिलती है किसी तरीके की? जब यही दुनिया पूछे ना, ये रोड पर आप 5 साल पूछे आए हैं, यही 5 साल फिर पूछिएगा रोड ठीक है कि नहीं है, देख के घूम के जाइएगा। कोई सब वैसा का वैसा ही है, कोई बदलाव नहीं आया कभी? बदलाव रहता था, ऐसे थोड़ी रहता आदमी। रोड पर खाता पीता 10 रुपये खाता है, जिंदगी काटता है। पटना का ये भी क्षेत्र पटना में ही आता है, एक तरफ जो चकाचौक पटना माना जाता है। इस क्षेत्र में इतनी गरीबी, आखिर सरकार, आपके विधायक, कभी मुखिया कभी आते नहीं आपसे मिलने को जाएगा? वो पैसा आदमी गरीबी रहेगा। आप आइए सकते हैं, मीडिया है, आप आइएगा। सरकार का ला गया लेन देन है, सरकार तो अपना जीत गया, जो जीत गया सीधे कथा पूंजी लाया, पूंजी कमाए। वोट आप लोग देते हैं? क्या नहीं देंगे? सही उम्मीदवार को वोट दिया करिए। वही बात है, सही को भी देगा तो गलती है, गलती को भी देगा तो गलती है। किस पर वोट देना करते हैं? कोई नहीं सुनता है, कोई करने वाला नहीं है। भैया आप कुछ बोलेंगे? रोजगार की स्थिति तो जैसा हम सुन रहे हैं, उसके अलावा यहाँ और क्या क्या समस्याएं आ रही हैं? बस रोजाना लेबर मिस्त्री जाता है, काम करते हैं, कमाते हैं, 5 बजे 9 बजे जाता है, 5 बजे कमाते हैं, बस 500 रुपया मिलता है, बस उतने में अपने खाए बस। 500 रुपए पर दिन का रहता है कि कैसे मिलता है? अब मंत्री कितना कमाते हैं ये पूछते हैं आपसे। आप मंत्री कितना कमाते हैं एक दिन में? कितना मिलता है आपको रोजगार में? 500 मिलता है। मंत्री कितना कमाता है एक दिन में? कैसे? तो ये 500 में आप अपनी जिंदगी जो जी रहे हैं वो अलग बात है। मंत्री कितना कमाते हैं आप तो पूछ रहे हैं, हम जब आप पूछ रहे हैं कितना कमाता है एक दिन में? कुछ बात रखना चाहेंगे मंत्री से आप? ये गजब बात है अपने रोजगार को लेकर हाँ। आप रख के न बोलिएगा, बाकी दूसरा पर कंधा रख के गोली चलाइएगा आप। ये बात है, आपको गजब बात बोल रहे हैं। आप बता दीजिए, इनको दीजिए, बोलेंगे। बताइए चाचा, क्या क्या समस्या है इस क्षेत्र में, कुछ बोलना चाहेंगे? यहाँ तो समस्या कुछ भी नहीं है। रोजगार, शिक्षा भी अच्छा है, रोजगार भी चल ही रहा है, सब कोई दिक्कत नहीं है।
यहाँ आप यहाँ के अपने समाज- सरकार से संतुष्ट है, विधायक से संतुष्ट है? विधायक नहीं, अब समाज ही संतुष्टि करता है, समाज ठीक है। किसी तरह का लफड़ा फड़ा यहाँ समाज में नहीं है। सही बात है। जीवन जीने में कोई कठिनाई? कोई तरह का दिक्कत नहीं है यहाँ पर होता है। इस पंचायत की ओर से है, जी, सब कुछ ठीक है, सब सही है। सब सही है। बहुत लोग का कहना है कि जो है लेबर का काम करते हैं जो लोग, उनके लिए सरकार, वो गरीब वर्ग के लोग हैं, सरकार उनकी आवाज़ दबा देती है, सुन नहीं रही है। जब काम रहता है तो रोजगार है, जब काम नहीं रहता तो जीवन जीने में काफ़ी मुश्किल बेरोजगारी तो होती यहाँ है। पर बहुत है, कहाँ रोजगार मिल रहा है? आए यहाँ तो बेरोजगार देखिए कि 9 बजे आइए तो लेबर मिस्त्री ऐसे ही खड़ी रहता है। आप चौक पर जाइए, कहाँ पर है? बढ़िया से जाता है कौन बोलूँ तब मीडिया में? कुछ बोलेंगे चाचा आप? कहाँ पर यही यहाँ पर बतवा है आपका। सब लेबर यहाँ से जाता है कमाई इधर आइए। पटना में 500 देखिए हाँ, लेबर मिस्त्री तो ऐसे ही घूम फिर रहा है। अपना कमा रहा है, बढ़िया से खा पी रहा है। सरकार से कुछ बोलना चाहेंगे यहाँ के क्षेत्र के लिए, कुछ और विकास का कार्य, कुछ ऐसा जो अभी भी आप चाहें कि सरकार सुने आपकी? कुछ बोलना चाहेंगे आप? यहाँ पर सरकार के बोला सामने के एमपी विधायक तो है तो कुछ करबे नहीं करता है। वो अपन माल धान बनावे के चक्कर में विधायक आते हैं कभी? यहाँ कभी नहीं आते। मुखिया मुखिया ये है, विधायक कभी नहीं आते हैं? ना यहाँ चुनाव के समय आते होंगे। बस वही बड़ा। बताइए क्या बोलना चाहेंगे, क्या क्या समस्या है जीवन जीने में यहाँ? जीवन जीने में है कि हम लोग तो गरीब दुखिया आदमी हैं, हरिजन तो नहीं हैं। हम लोग के आज तक इंदिरा आवास कहीं नहीं मिला और जिंदगी भर झोपड़ी में रह लिए। इंदिरा आवास का फॉर्म भरा आपने? बहुत बारी भरे हैं, बहुत आखिरी बार कब भरे थे? बार। साल भर पीछे, यानी कि ओकरा बाद देखे साल भर पहले जी, जैसे देखे न कि अब मेरा कभी नहीं हुआ। अति पिछड़ा के लिए सरकार तब कुछ जो नहीं है कर रहा है। कि हम अपने से घर बनाए, मैं माँ का करा अब आखिर कब तक झोपड़ी में रहें। कभी आपने कहीं शिकायत की कि आपको इंदिरा आवास नहीं मिल रहा है, क्या दिक्कत आ रही है? मुखिया तुखिया ये सब भी तो बराबर जाते आते हैं, वार्ड सदस्य भी कि हाँ जी जरा हमको मुखिया जी बनवा दीजिए, देखिए गरीब दुखिया है, झोपड़ी में रहते हैं। लेकिन कौन सुनने वाला है? कोई आवाज नहीं उनके तरफ से, कोई जवाब नहीं। कुछ नहीं। हाँ हाँ हो जाए तो हो जाएगा, ये हो जाएगा, ये तो खाली सुनते हैं। ये सबसे बड़ा समस्या। चलिए, तो हमने लोगों से बातचीत की और साफ तौर पे दिखाई दे रहा है कि रोजगार एक बहुत ही अहम सवाल बिहार में हमेशा से रहा है। और आज हमने आपको लोगों को बताते हुए बताया कि किस तरीके के रोजगार की समस्या की वजह से उनकी ज़िंदगी जीने में काफ़ी कठिनाई है। लोग आशा उम्मीद हर तरीके से हार चुके हैं। सरकार से अपनी उम्मीद, अपनी बात रखने, इंदिरा आवास की बात कही जा रही है, कहा जा रहा है कि दिया जाएगा, आश्वासन दिया जाता है मुखिया की तरफ से, विधायक की तरफ से, लेकिन वो पूरा नहीं किया जाता। लोग अपनी उम्मीद छोड़ चुके हैं और सरकार से हर एक तरीके की बड़े प्रश्न पूछ करके, शिकायतें करके लोग थक चुके हैं। उनकी रोजगार की समस्या अभी भी पूरी नहीं हुई है। हर तरीके की योजनाएं जो सरकार बताती है कि हर वर्ग के लोगों के लिए है, लेकिन यहाँ के लोग अभी भी उन योजनाओं का पूरे तरीके से फायदा या लाभ नहीं उठा पाते। लोग इस चीज़ से जूझ रहे हैं, अपनी ज़िंदगी जीने में जूझ रहे हैं। गरीबी के स्तर यहाँ पे हमने आपको साफ तौर पे दिखाया। इस तमाम खबरों के लिए आप जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहिए आगाज़।